अस्सलामुअलैकुम जी दोस्त रात है कैसे कटा तो सिन्ना बच्चे ने ऐसा बड़ी तकड़ा वजन आज बड़ा थके थे। आ जाओ मजा मजा आ जाओ आज बड़े थके थे। आप बदीन रख ले बदीन माशा माए चेक करो बंदे डी माजे माशाल्लाह ए पर ली है ये आइलैंड ए उठाने ने अच्छा जी बाकी है मजा माशा उत्थे चार रखिया ने ए भी ना वो कारे दी साइड पाइयां सारियां मजा चक्कर हो जाए मजा ऐ चेक करो साढ़े 7-8 सामने ऐसा है साडा बना सारे के ऐसे वाले के अब सारा जपा बनाया है पट्ठे का एडा खास नहीं वट के लाई गए पर एडा खास नहीं है भी नस्ल ग्रीन है आ जाती है ग्रीन नस्ल की चलो ना पड़ा तुम रिव्यू बाकी इंशाल्लाह कोई मसला मसाला तो कमेंट करना तुम दसांगा आप अब हार 5 साल फारे बहा देंगे अब 5 साल जो मजा सामने चार जे थे खा लो क्लोक ते करेगा 5 साल